हेलो दोस्तों, आज का यूट्यूब चैनल सुनने के लिए आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज का मेरा टॉपिक है एलर्जिक वाली खांसी के बारे में। जो खांसी ठीक नहीं होती, बारिश की वजह से हो जाती है या दूषित पानी पीने से हो जाती है। दोस्तों, उसके लिए एक खांसी का सिरप लाए हैं, हिजविन सिरप। हाइड्रोक्सीजिन हाइड्रोक्लोराइड ओवरऑल सॉल्यूशन है ये। दोस्तों, ये किस किस में फ़ायदा करेगी दोस्तों बता देते हैं। इसका इस्तेमाल एलर्जिक से होने वाली खुजली को भी दूर करने के लिए किया जाता है। खुजली से होने वाली जो खांसी होती है उसमें प्रयोग होता है। खुजली को भी तो दूर ही करती है। एलर्जिक से जो खांसी होती है, जैसे बार बार खांसी होती है, कफ बनता है, जिसकी खांसी ठीक नहीं होती है, कितनी दवाइयाँ खा लेते हैं, उसके लिए ये फ़ायदा करती है। और जो हाइड्रोक्लोराइड इसमें पड़ा है, उससे जो है भूख भी लगेगी, सिर दर्द में फ़ायदा ज़रूर करेगी, उल्टी दस्त में भी कर जाता है, हेमाइसिस जैसे पेचिस में भी काम करती है। आदि रोगों से, जैसे बारिश में दूषित खाना पानी पीने से, इस वजह से जो एलर्जिक वाली खांसी हो जाती है, जिसके लिए लोग दवाइयाँ खा खा के थक जाते हैं, जो ठीक नहीं होता है। हठीली खांसी के लिए ये फ़ायदा करती है। दोस्तों, इसके प्राइस के बारे में थोड़ा सा बताएंगे। दोस्तों, 85 रुपीज़ इसका दाम है और 9वें महीने 2020 का बना हुआ है और 8वें महीने 2022 तक इसका एक्सपायरी डेट है। दोस्तों, बड़ों के लिए एक ढक्कन सुबह, एक ढक्कन शाम को पीना है। इसके अंदर जबकि ढक्कन लगा हुआ है दोस्तों, इसी ढक्कन से एक ढक्कन सुबह और एक ढक्कन शाम को पिया जाएगा इसी ढक्कन से, और इसमें पानी मिला के ज़रूर पिएं। दोस्तों, आज का मेरा वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो दोस्तों इसको सब्सक्राइब एवं कमेंट लाइक ज़रूर करें दोस्तों, क्योंकि एक लाइक करने से उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाएगा। दोस्तों, इसलिए अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को ज़रूर इसको शेयर करें। दोस्तों, आज का मेरा छोटा सा ये वीडियो था दोस्तों, इसके लिए अलविदा दोस्तों। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।